डायरेक्ट सीक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम विद कोहेरेंट डीपीएसके इन विच देयर आर टू स्टेजेस ऑफ मॉड्यूलेशन. वन इज स्प्रेड स्पेक्ट्रम एंड सेकेंड वन इज डीपीएसके. ऑर्डर डज नॉट मैटर, इट इज अ सीक्वेंशियल इवेंट्स. सो any modulation can be done first and then second one, right? So binary data sequence was converted into bipolar signal b of t plus 1 and minus 1. It is multiplied by our pn sequence c of t. So spreaded signal m of t is produced, which is given to the binary PSK modulator to convert it into the BPSK modulated signal. And at the side of the receiver, whatever modulation scheme is used later on, that will be demodulated first. So for binary PSK modulator, we have to use coherent detector, in which there is a requirement of that local carrier which is used at the site of the transmitter to modulate it. That carrier is used here once again to demodulate our signal at the site of receiver, which is called as a coherent detector. And the demodulated signal is now de-spreaded by using the same PN sequence which was used at the site of the transmitter. Then it is given to the low pass filter, which is an integrator, and the output of the low pass filter, if it is a positive, then the decision is that logic 1 was transmitted, and if it is negative, it means that logic 0 was transmitted earlier, right? So now the next part is the analysis of this DSSS BPSK modulated signal, right? So for analysis, we will done reverse order, means we will firstly modulate BPSK, then we will spread the modulated signal to convert it into the DSSS BPSK signal. And then it will be given to the channel, and the output of the channel will be the input of the receiver. And one interference signal, J of T, will be added at the channel, for example. Then at the side of the receiver, because spreading is done at the second stage, so de-spreading will be done previously, first, then the demodulation of the binary BPSK signal. So by this figure, we can see that the received signal at the receiver is y of t. What is y of t? This will be x of t plus j of t, where x of t is the transmitted signal and j of t is our interference. X of t is basically multiplication of s of t and c of t, where s of t is binary BPSK signal and c of t is our PN sequence. So in general, we can write this equation as y of t is equal to x of t plus j of t. X of t is equal to s of t into c of t, right? It means y of t will be c of t multiplied by s of t plus j of t, right? And the received signal u of t is what? That is c of t into y of t. It means this y of t will be multiplied by c of t. After that, we will get c square t st plus c of t j of t. C square t is always 1 because it is alteration of plus 1 and minus 1. So it could be written as st plus ct into j of t, where s of t is your narrow band, baseband transmitted signal, and c of t is a spreaded signal. C of t j of t is the spreaded interference signal. So when we pass it to the low pass filter, then only s of t will be at the output of the receiver, at the output of the filter, and we will estimate what is
price of T, it is positive or negative. If it is a positive, it means logic 1 was transmitted, and if it is 0, then logic 0 was. If it is negative, then logic 0 was transmitted, right? तो यहाँ तक हम लोगों ने लास्ट टर्म पे देखा था कि BPSK मॉड्यूलेशन और स्प्रेड स्पेक्ट्रम मॉड्यूलेशन दोनों को परफॉर्म करना है और ऑर्डर मैटर नहीं करता. आइदर हम अपने बेस बैंड सिग्नल को स्प्रेड करके ट्रांसफर कर सकते हैं, स्प्रेड करके मतलब बेस बैंड सिग्नल को स्प्रेड करके BPSK मॉड्यूलेट करके ट्रांसफर कर सकते हैं, या डेटा सिग्नल को हम पहले स्प्रेड मॉड्यूलेट करेंगे देन उसको BPSK करके ट्रांसफर कर सकते हैं. तो बेसिकली जब हम चिप को BPSK मॉड्यूलेट करते हैं तो वो चिप बेस्ड BPSK मॉड्यूलेशन कहलाता है, एंड व्हेन डेटा को डायरेक्टली मॉड्यूलेट करते हैं तो वो डेटा बेस्ड स्प्रेड स्पेक्ट्रम मॉड्यूलेशन कहलाता है. तो इट डिपेंड्स कि स्प्रेडिंग हम किसकी कर रहे हैं, स्प्रेडिंग हम अपने डेटा सिग्नल की कर रहे हैं या स्प्रेडिंग हम अपने BPSK मॉड्यूलेटेड डेटा सिग्नल की कर रहे हैं, राइट? तो इफ किसी भी तरीके से इसको हम कर सकते हैं. इस एनालिसिस को डिटेल में करने के लिए जो पार्ट जो फिगर लिया गया है, जो कंसिडरेशन है, उसमें हम BPSK को पहले करते हैं और देन उसको स्प्रेड स्पेक्ट्रम के साथ में मॉड्यूलेट करते हैं. तो बेसिकली ये दोनों मल्टीप्लायर है ना. आप BPSK में अपने डेटा को लोकल कैरियर के साथ में मल्टीप्लाई करते हैं, स्प्रेड स्पेक्ट्रम में अपने डेटा को PN सिक्वेंस के साथ मल्टीप्लाई करते हैं. तो ए मल्टीप्लाई बाई बी मल्टीप्लाई बाई सी कर लीजिए या ए मल्टीप्लाई बाई सी मल्टीप्लाई बाई बी कीजिए, आउटपुट विल रिमेन सेम. तो दैट्स वाई इससे फर्क नहीं पड़ता कि वॉट एवर ऑपरेशन इज डन फर्स्ट एंड वॉट ऑपरेशन इज डन एट द सेकेंड स्टेज, राइट? एंड सिंपली जो भी आपका ट्रांसमिटेड सिग्नल है उसमें दोनों स्टेज के मॉड्यूलेशन परफॉर्म हो चुके हैं, BPSK भी देन स्प्रेड स्पेक्ट्रम भी. फिर उस सिग्नल को मीन्स BPSK मॉड्यूलेटेड स्प्रेडेड सिग्नल को चैनल में ट्रांसफर करेंगे. चैनल में द डेटा ऑफ द अदर यूजर्स एंड द नॉइस इज कॉमनली कॉल्ड एज अ जैमिंग सिग्नल और इंटरफेरेंस प्लस नॉइस, जो भी टर्म हम देना चाहें उसका ही नोटिफिकेशन यहाँ पर J ऑफ T है. तो वॉट एवर इज द इफेक्ट ऑफ नॉइज एंड इंटरफेरेंस एक्चुअली इट विल एडेड एट योर ट्रांसमिटेड सिग्नल, राइट? तो रिसीवर पे हम क्या रिसीव करते हैं, वन इज योर ट्रांसमिटेड सिग्नल प्लस योर इंटरफेरेंस प्लस नॉइस, राइट? तो उस पर्टिकुलर सिग्नल को, उस सिग्नल से हमको अपने डेटा सिग्नल को एक्सट्रैक्ट करना है. तो जो मॉड्यूलेशन आपने पहले किया था उसको हम डिमॉड्यूलेट करेंगे और उसके बाद फर्स्ट स्टेज के मॉड्यूलेशन को डिमॉड्यूलेट करेंगे और हम अपनी वर्किंग को देखेंगे कि कैसे हो रही है, ठीक है? तो ये यहाँ की वर्किंग हम लोगों को क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें. अगर कोई आपको कुछ पूछना है तो पहले पूछ सकते हैं, फिर हम इसकी मैथमेटिकल एनालिसिस के लिए चलते हैं, ठीक है? इज देयर एनी क्वेश्चन? नो? सो नाउ वी विल मूव टू द एनालिसिस ऑफ दिस टू स्टेज DSSS BPSK मॉड्यूलेटेड सिस्टम इन विच वी विल टेक द सेट ऑफ two orthonormal basis function, right? Basically we can describe our carrier signal in two fashion. One is your orthogonal and second one is orthonormal. Both are different in energy. Right? Orthogonal functions means the two functions which are perpendicular to each other over the entire signal space. ये चीज बहुत याद रखने की है, over the entire signal space. इट्स नॉट नेसेसरी कि जो दो सिग्नल हम ले रहे हैं वो हमेशा एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर ही हो, बट जब हमारा सिग्नल स्पेस जितना है उतने स्पेस में उन दो सिग्नल्स का ऑर्थोगोनल होना रिक्वायर्ड है, ठीक है? तो ऑर्थोगोनल मीन्स जैसे अगर हम एक फंक्शन कॉस लेते हैं एंड सेकेंड वन इज अवर साइन, तो दैट दे दीज टू फंक्शन विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर, राइट? ओवर इट्स टाइम पीरियड, तो ये दोनों सिग्नल आपस में परपेंडिकुलर है. जो परपेंडिकुलर है वो ऑर्थोगोनल है, पर ये जरूरी नहीं है कि ऑर्थोगोनल सिग्नल ऑर्थोनॉर्मल भी हो. ऑर्थोनॉर्मल वो है जिसमें एनर्जी ऑफ बिट इज इक्वल टू यूनिटी. तो इफ एनर्जी ऑफ बिट इज यूनिटी यानी वन इन ऑर्थोगोनल फंक्शन, देन इट विल कॉल्ड एज अ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन. क्लियर? means every orthonormal
function will be orthogonal, but it's not necessary that every orthogonal function is orthonormal also, right? Orthogonal में ही अगर energy one है तो उसे हम orthonormal कह देते हैं, पर अगर उस bit की energy कोई value रखती है 2, 2 point something, 3 etc. then it will be called as a orthogonal function, right? The amplitude of the signal is represented with respect to energy as under root of T to EB by TC. What is A? Amplitude could be written as under root of 2 E by T, right? Where E is the energy of the signal and T is the time period of the signal. So in general, एनर्जी है क्या? एनर्जी इज बेसिकली टाइम पीरियड के ओवर में हम एवरेज पावर निकालते हैं, दैट इज कॉल्ड एज द एनर्जी ऑफ द सिग्नल, राइट? तो एवरेज पावर ओवर इट्स मींस, जैसे एनर्जी अगर किसी एक सिग्नल आपको दिया है ए कॉस ओमेगा टी, तो एनर्जी उसकी हो जाएगी इंटीग्रेशन ऑफ ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर ओमेगा टी डी टी 1/T, सो दैट विल बी योर एनर्जी ऑफ द सिग्नल. वी कुड राइट इट इन टर्म्स ऑफ ए, और उससे ए की वैल्यू निकलेगी अंडर रूट ऑफ 2 by TC. तो इन जनरल 2E by TC, बिकॉज इट इज अ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन, तो एनर्जी विल बी 1. दैट्स व्हाई एनी ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन कैन बी रिटन एज अंडर रूट 2 by TC कॉस ऑफ 2 πfct और साइन ऑफ 2 πfct, राइट? वेयर एनर्जी इज इक्वल टू 1. एंड व्हाट इज अंडर रूट ऑफ 2 by TC? दिस अंडर रूट ऑफ 2 by TC इज द एम्पलीट्यूड of your signal, right? Amplitude of the signal is equal to, actually amplitude of the signal is equal to under root 2 E by T, but here energy is equal to 1 because it is an orthonormal function, so it could be written as under root of 2 by TC cos 2 πfct. So we will take the two set of orthonormal functions. One is under root 2 by TC cos 2 πfct, and the second one is under root 2 by TC sine of 2 πfct. And it will be taken for one chip. It is taken for one chip, right? Means what? अगर suppose करते हैं कि हमने अपने data को ही पहले spread कर दिया, ठीक है? तो data को जब अगर आप spread करते हैं, तो उस case में जो TB है, TB के अंदर NTC complete होते हैं, और उस NTC में जो एक chip बनी, उस chip को आप spread करेंगे, उस चिप को आप BPSK मॉड्यूलेट करेंगे, राइट? तो BPSK मॉड्यूलेटर के लिए जो आपका बिट का साइज होगा वो अब TC ड्यूरेशन का होगा. क्लियर है ये चीज? जैसे अगर सपोज हमारा डेटा था, ठीक है, डेटा में बिट ड्यूरेशन कितनी है? TB. अब अगर मैंने पहले इसको BPSK मॉड्यूलेट किया, तो मेरा क्या होगा कि TB टाइम तक मेरी एक साइनोसॉइडल सिग्नल फॉलो अप करेगी, राइट? टीबी टाइम पीरियड तक एक साइनोसॉइडल सिग्नल करेगी. जैसे ये डायग्राम था, ये मेरा डेटा है ना, इसमें हर एक डेटा बिट की ड्यूरेशन टीबी थी, बट अगर इसको मैंने पहले स्प्रेड स्पेक्ट्रम कर दिया, तो उस केस में ये 00, 111, 01, ये पूरी PN सिक्वेंस एक टीबी के अंदर आ रही है, यानी नाउ माई बिट ड्यूरेशन इज TC, नाउ माई बिट ड्यूरेशन इज TC. और अगर डायरेक्टली हम इसको ही BPSK मॉड्यूलेट करते, तो उस केस में ये पूरा TV एक बिट होती हमारी, और उस एक बिट में एक पूरा कैरियर एक cos ओमेगा सीटी आता. बट यहाँ पर क्या है कि पहले डेटा को स्प्रेड कर दिया, तो स्प्रेडेड डेटा ये जो हमको मिला कि लॉजिक वन के लिए जो मेरा एक्चुअल डेटा था उसमें लॉजिक वन है, बट स्प्रेड करने की वजह से अब जो स्प्रेडेड डेटा है वो 00, 111, 01 है. क्लियर? अब इस 00, 111, 01 का एक तो बिट ड्यूरेशन कम हो गया, वो पहले जो एक बिट का ड्यूरेशन था उसका बाय एन हो गया, देन अब जो पर बिट, हर बिट पे मेरा ये ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन जिससे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं अपने BPSK को जनरेट करने के लिए, वो शॉर्ट ड्यूरेशन में आने लगा, राइट? वो शॉर्ट. तो व्हेनेवर वी परफॉर्म स्प्रेडिंग फर्स्ट, देन BPSK के लिए जो आपका बिट साइज होगा वो कम हो जाएगा. वो बिट साइज आपका क्या होगा? कम हो जाएगा. अगर डेटा को डायरेक्टली हम करेंगे तो उसमें बिट साइज ज़्यादा रहेगा. अब एक चीज़ देखिए कि बिट साइज अगर मेरा ज़्यादा है
तो ऑब्वियसली एक सेकेंड में नंबर ऑफ बिट्स कम ट्रांसफर होंगी, और अगर बिट साइज मेरा कम है तो एक सेकेंड में नंबर ऑफ बिट्स मेरी ज्यादा परफॉर्म होगी, यानी डेटा रेट मेरा हाई मिलेगा। तो अब यहाँ पे वापस आते हैं कि सबसे पहले नॉर्मली हमने दो सेट ऑफ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शंस लिए जो पर चिप एप्लीकेबल है। इट मींस हर ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन का जो मल्टीप्लीकेशन होगा वो एक चिप ड्यूरेशन में होगा, और उसको हम जनरल लिख सकते हैं कि टी लाइज बिटवीन के टी सी टू के प्लस वन टी सी। दिस इज व्हाट, दिस इज वन चिप, है ना। इफ वी पुट द वैल्यू ऑफ के इज इक्वल टू जीरो फॉर एग्जाम्पल, देन T lies between 0 to TC. If you put K is equal to 1, then T lies between TC to 2TC. It means every time the duration of the orthonormal function will be equal to the chip duration, which is in general can be written as KTC to K plus 1TC. What is K? It is a variable which can take any value from 0 to n minus 1. Right, 0 to n minus 1, because the length of the PN sequence is equal to n, and we have started to count our chip from 0. So it means it will be 0, 1, 2, 3 and so on till n minus 1. Clear? We have the orthonormal function. Then what will be x of t? X of t, we will go back to this our diagram. X of t is equal to s of t multiplied by c of t. S of t multiply by c of t, right? ये मेरा transmitted signal है, x of t. हमने क्या transmit किया? We transmitted c of t multiply by s of t. What is s of t? S of t is our BPSK modulated signal. See, s of t is what? It is our BPSK modulated signal. How can we represent BPSK modulated system in mathematical form? It will be plus minus under root of 2EB by TB cos of 2 pi FCT, right? अगर हमने carrier signal use किया है अपना cos 2 pi FCT and the amplitude of bit is plus minus under root of 2EB by TB, right? यहाँ पे ये जो data signal है B of T, how we represent our data signal? That is amplitude. And what the amplitude can be represented as? Plus minus under root of 2EB by TB is the amplitude, right? And it is multiplied by the carrier signal cos of 2 pi FCT. So our BPSK signal is written as plus minus 2EB by TB cos of 2 pi FCT, where EB is the energy of the bit and TB is the duration of the bit. जनरली हम लोग जो लिखते हैं वो a cos 2 pi fct लिख देते हैं ना, प्लस माइनस a cos 2 pi fct, तो वी कुड राइट इट एज अ प्लस माइनस a cos 2 pi fct आल्सो, बस बट वी रिक्वायर द टाइम ड्यूरेशन, क्योंकि बिट की ड्यूरेशन और चिप की ड्यूरेशन का ही सारा यहाँ पर वो वर्क है। तो दैट्स व्हाई वी राइट एम्पलीट्यूड इन द टर्म्स ऑफ एनर्जी विच इज प्लस माइनस 2eb बाय tb, राइट। Plus signal represents that it is a bit 0, which is BPSK modulated, and minus signifies that bit 0 is BPSK modulated, right? So, जो मेरा यहाँ पे data है, ये plus या minus हो सकता है, plus 1 या minus 1, right? Negative या positive, logic 1 या logic 0, and accordingly जो उसका amplitude होगा, उसको मैंने energy और time के form में लिखा, then it will be multiplied by the carrier signal cos of omega ct. So ST will be either plus minus 2EB by TB cos of 2 pi FCT. And now this signal is multiplied by our PN sequence C of T to generate transmitted signal X of T. So this will be our X of T. Now, जो हमारा BPSK modulated signal था, now we are going to spread our BPSK modulated signal, right? जो ये डायग्राम है, ये डायग्राम क्या है कि इनिशियली हमने डेटा सिग्नल को कैरियर से मल्टीप्लाई करके बीपीएसके बनाया, फिर बीपीएसके सिग्नल को अब हम स्प्रेड करके डीएस सिग्नल में कन्वर्ट करेंगे, डायरेक्ट सीक्वेंस स्प्रेड। तो जब आप इसको स्प्रेडिंग में लगा रहे हैं तो मीन्स नाउ द टर्म ऑफ चिप ड्यूरेशन विल कम इन टू द पिक्चर, और उस चिप ड्यूरेशन में जो ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन है जो हर पीएन सीक्वेंस की एक चिप को रिप्रेजेंट करेगा, वो
हम फाइव के टी के थ्रू रिप्रेजेंट करना चाहते हैं. देखिए पीएन सीक्वेंस क्या है, इट इज ऑल्सो प्लस वन और माइनस वन, इट इज ऑल्सो प्लस वन और माइनस वन. तो आइदर हमारा जब प्लस वन से मल्टीप्लाई होगा, सपोज अंडर रूट टू ई बी बाई टी बी कॉस टू फाई एफ सी टी आया, तो प्लस से प्लस मल्टीप्लाई होगा तो प्लस आ जाएगा, या प्लस माइनस अगर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आएगा. वहीं पे वो पोलैरिटी की बात थी कि हम दो सिग्नल्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक बीपीएस के है वो भी प्लस माइनस हो सकता है, एक पीएन सीक्वेंस है वो भी प्लस माइनस हो सकता है. तो मेरी ओवरऑल जो पोलैरिटी होगी वो उन दोनों की पोलैरिटीज के मल्टीप्लीकेशन पे डिपेंड करके मेरा जीरो या पाई का फेज डिफरेंस मेंटेन करेंगे, राइट. सो बेसिकली वी वुड नाउ राइट इट इन द फॉर्म ऑफ समेशन. व्हाई समेशन? बिकॉज पीएन सीक्वेंस इज अ डिस्क्रीट वेवफॉर्म, इट हैज नंबर ऑफ चिप्स एंड दैट नंबर ऑफ चिप्स इज इक्वल टू कैपिटल एन. सो इट मीन्स इट कुड बी रिप्रेजेंटेड मैथमेटिकली इन द टर्म्स ऑफ समेशन, that is k is equal to 0 to n minus 1, right? And that जब discrete function में हम उसे represent करेंगे तो it would be written as a ck. But pi जो यहाँ पर एक term है मेरा 2 by tb, तो अब अगर हम tb को ntc लिख दें, tb is what? That is equal to n times tc, क्योंकि एक bit duration के अंदर पूरी एक pn sequence आ रही है, तो tb is equal to ntc. उस केस में अंडर रूट टू बाई टी सी जो होगा, अंडर रूट टू बाई टी सी जो होगा वो कॉस टू पाई एफ सी टी के साथ कंबाइन होके पाई के टी की तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, और जो बचेगा वो मेरा होगा प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ ई बी बाय एन, राइट. तो वी कुड राइट इट लाइक दिस. अगर थोड़ा सा वो है तो हम इसमें यहाँ पे देखते हैं इसका मैथमेटिकल, एक सेकेंड. जिस मैंने उसको सेल किए थे टुडे सेकेंड जून ना, अभी तो मैंने चेक किया था. This is there. Visible है बेटा? So let us see x of t मेरा क्या था, pn sequence multiply by bps के signal, ठीक है. bps के signal s of t will be written as plus minus under root 2 eb by tb cos of 2 pi f ct and it is multiply by ct, right. Now ये इसमें अगर हम इसी इक्वेशन में अंडर रूट टू बाई टी सी से डिवाइड कर दें और अंडर रूट टू बाई टी सी से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये अंडर रूट टू बाई टी सी कॉस ऑफ टू पाई एफ सी टी जो है इट कुड बी रिटन एज फाइव के टी, राइट. एंड पी एन सिक्वेंस को हम डिस्क्रीट टर्म्स में ले रहे हैं क्योंकि अब हम लोगों को चिप बाई चिप मल्टीप्लाई करना है, तो इट वुड बी रिटन एज अ सी के, तो सी के फाइव के टी, राइट. एंड इट देयर विल बी एप्लीकेशन ऑफ योर समेशन. C of t is basically the discrete waveforms from k is equal to 0 to n minus 1. And here what will become? 2 by tc se jab maine under root 2 by tc se divide kiya, to under root 2 is under root 2 cancel out and tb is written as ntc, right.
So it will be TC, TC cancel out, and it will be plus minus under root EB by N summation of CK phi KT. Clear है यहाँ से इसको, right? कोई doubt तो नहीं? फिर हम लोग वापस spread spectrum में जाएंगे अपने PPT में कि transmitted signal है वो PN sequence और BPSK का multiplication है. BPSK को हमने represent किया, C of T को multiply किया, then under root 2 by TC से divide और multiply दोनों कर दीजिए. तो अंडर रूट 2 बाई टी सी कॉस 2 पाई एफ सी टी इज इक्वल टू 5 के टी, राइट? और ये जो कांस्टेंट टर्म्स हैं इनको हम सॉल्व करेंगे, तो 2 कैंसिल होगा और टी वी को हम एन टी सी लिखेंगे, देन टी सी टी सी विल बी कैंसिल आउट एंड इट विल बी प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ ई बी बाई एन, एंड बिकॉज वी विल टेक इट एज अ डिस्क्रीट फंक्शन सो इट विल बी रिप्रेजेंटेड एज अ सी के 5 के टी, के इज इक्वल टू 0 टू एन माइनस 1. और ये पूरी पी एन सिक्वेंस एक टी बी की ड्यूरेशन के बराबर है. टी बी इज इक्वल टू एन टी सी, इट मीन्स अवर टी विल बी लाइज बिटवीन 0 टू टी बी. क्लियर? सो नाउ रिटर्न बैक टू द एनालिसिस. इज इट क्लियर अप टिल नाउ? यहाँ तक कि ये मैंने इसको ऐसे कैसे लिखा मैथमेटिकली एक्स ऑफ टी में कि अंडर रूट 2 बाई टी सी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, तो इसको फाइव के टी लिख सकते हैं, ये कॉन्स्टेंट बचेगा. एंड नाउ हम सिग्नल कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं डिस्क्रीट फैशन में, तो हर बिट को एक डिस्क्रीट वैल्यू लेकर लेंगे, तो दैट विल बी रिटन एज अ समेशन. एंड इफ वी टेक इट एज अ कंटिन्यूअस सिग्नल इन टाइम डोमेन, देन इट विल बी रिटन एज एन इंटीग्रेशन. ठीक? तो ये मैंने सिग्नल ट्रांसमिट किया एवरी टाइम मैथमेटिकली इसको ऐसे लिखेंगे. नाउ चैनल है सपोज, ठीक है, चैनल में अब आपका इंटरफियरेंस ऐड होगा. इंटरफियरेंस को हम मैथमेटिकली यहाँ कैसे रिप्रेजेंट करें कि उस इंटरफियरेंस को हम यहाँ जैमर कह रहे हैं, क्योंकि मैक्सिमम जो इंटरफियरेंस की वैल्यू जो हमारे सिग्नल को खराब कर सकती है, सिग्नल को डिस्ट्रॉय कर सकती है, जैम कर सकती है, और हम उस सिग्नल को ना रिसीव कर सके रिसीवर पर प्रॉपरली, उस इंटरफेरेंस को हम यहाँ पर जैमर कहा जा रहा है. कि उसको पता है कि उस पर्टिकुलर सिग्नल का सिग्नल स्पेस क्या है. तो अगर किसी को आप पता है कि आपका सिग्नल स्पेस क्या है और वो पूरी अपनी एनर्जी आपके सिग्नल स्पेस में ही लगाता है, तो ऑब्वियसली द मैक्सिमम इफेक्ट उस समय आपको इंटरफेरेंस का दिखाई देगा. तो जो जैमर है या जो इंटरफेयरर है, अगर आपके सिग्नल को फुल्ली हम डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, तो आई हैव टू प्लेस माय ऑल ऑफ एनर्जी इन एग्जैक्टली द सेम सिग्नल स्पेस एज ऑफ ट्रांसमिटेड सिग्नल. मीन्स मुझे पता तो हो कि वो किस वैल्यू की सिग्नल को ट्रांसफर कर रहा है, किस फ्रिक्वेंसी पे ट्रांसफर कर रहा है. तो ऑब्वियसली सिग्नल स्पेस इज बेसिकली द बैंडविड्थ. तो इट मीन्स अगर जैमर को पता है कि आपकी सिग्नल बैंडविड्थ क्या है, सिग्नल बैंडविड्थ एंड द चैनल बैंडविड्थ बोथ आर द डिफरेंट थिंग्स, राइट? हम जो बेसबैंड सिग्नल ट्रांसफर कर रहे हैं उसकी फ्रीक्वेंसी कहाँ से कहाँ तक कन्वर्ट चेंज होती है, दैट विल बी अवर सिग्नल बैंडविड्थ. और हमको डेटा ट्रांसफर करने के लिए किस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी में ट्रांसफर कर रहे हो आप ऑर्डिनेट करके, दैट विल बी योर चैनल बैंडविड्थ, कितनी चैनल हमको रिक्वायरमेंट है मिला है. तो जैमर हो या इंटरफेरेंस, वो आपकी सिग्नल बैंडविड्थ तो पता कर सकता है, लेकिन आपके सिग्नल फेज को पता करने का कोई भी रास्ता नहीं कि किस टाइम पर आप पाई फेज में जा रहे हो और किस में आप जीरो. देखिए बीपीएसके है तो केवल दो फेजेस होंगे सिग्नल में, आइदर जीरो और पाई. तो इन जनरल जब आपने डेटा ट्रांसफर किया, अगर आपकी चैनल में, देखिए जो चैनल है उसी में डेटा ट्रांसफर करोगे, तो ऑब्वियसली आपका जो सिग्नल है वो कंप्लीटली जब उस चैनल, ऐसे मान लीजिए कि अगर मान लीजिए मेरा 1 मेगा हर्ट सिग्नल बैंडविड्थ है और चैनल बैंडविड्थ मेरी 2 मेगा हर्ट है, तो ऑब्वियसली 1 मेगा हर्ट कंप्लीटली चैनल उस 2 मेगा हर्ट के अंदर आएगा और उसी केस में हमको हाई डेटा रेट मिलेगा. अगर सपोज 1 मेगा हर्ट मेरी सिग्नल बैंडविड्थ हो और मैं 0.5 मेगा हर्ट की चैनल बैंडविड्थ यूज करूँ, तो ऑब्वियसली हम पूरा 1 मेगाहर्ट्ज बैंडविड्थ का सिग्नल एक साथ नहीं भेज सकते, 2 अटेम्प्ट लेने पड़ेंगे आपको अपने सिग्नल को कम्प्लीटली ट्रांसफर करने के लिए. तो चैनल बैंडविड्थ जितनी ज्यादा होगी, ज्यादा क्यों चैनल बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट होती है, सो दैट एक बार में सिग्नल बैंडविड्थ उसके अंदर आ जाए. अब जब सिग्नल बैंडविड्थ को उसने ऑक्यूपाई कर लिया,
तो चैनल में जो भी नॉइज या इंटरफेरेंस होगा वो पूरा पूरा आपके सिग्नल के ऊपर अप्लाई हो जाएगा, क्लियर है ना। मान लीजिए आपके पास 2 मेगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ का चैनल है और 1 मेगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ का सिग्नल कहीं उसी के बीच में आ रहा है, तो व्हेन वी अप्लाई द नेगेटिव एनर्जी, व्हेन वी अप्लाई द इंटरफेरेंस और नॉइज ऑन इट, तो इट मे बी कि वो उस पूरे सिग्नल को ऑक्यूपाई कर लेगा। तो पूरे सिग्नल को ऑक्यूपाई करने का मतलब ही सिग्नल स्पेस है। तो इफ इंटरफेरेंस प्लेसेस ऑल ऑफ इट्स एनर्जी इन एग्जैक्टली द सेम सिग्नल स्पेस, तो वो आपके सिग्नल को मोस्टली डिस्ट्रॉय कर देगा। बट वो सिग्नल बैंडविड्थ मेरी जानता है कि 1 मेगाहर्ट्ज़ की है, पर उसको ये नहीं पता होगा कि मेरा जो सिग्नल हम ट्रांसफर करेंगे उसका फेज क्या है, 0 कब है, पाई कब है। तो इसलिए जैमर की स्ट्रैटेजी क्या होगी, मतलब उसके उसके नजरिए से देखें तो जैमर की स्ट्रैटेजी ये होगी कि हम क्या कर सकते हैं भाई, बीपीएस के सिग्नल है, दो ही फेज होंगे, आइदर 0 और पाई, राइट। तो मेरे पास जितनी भी एनर्जी है उसको मैं इक्वल 2 एनर्जीज में डिवाइड करूं और एक एनर्जी को कोसाइन कोऑर्डिनेट में और एक को साइन कोऑर्डिनेट में अगर प्लेस करते हैं, तो ये मान के चल सकते हैं कि हमारा हमने पूरा उसका फेज को रिकवर कर लिया। हालांकि देखिए, जिस समय हमने अपनी कोसाइन, सपोज एक चिप आई और जैमर ने, जैमर के पास जो एनर्जी थी उसको नहीं पता कि आपने जो सिग्नल भेजा है वो प्लस अंडर रूट 2 eV/TV है या माइनस अंडर रूट 2 eV/TV, मीन्स उसका जो ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन है वो कॉस है या साइन है। अब मैं अपनी एनर्जी कैसे अप्लाई करूं, तो मैं अपनी आधी एनर्जी कोसाइन पर यानी पाई पाई फेज के लिए और आधी एनर्जी हम अपनी उस पर, यानी कि जैमर जो 2 सिग्नल वहां पर प्रोड्यूस करेगा उसमें साइन और कोसाइन दोनों कंपोनेंट होंगे और इक्वल एनर्जी से वो ट्रांसफर करेगा, कि अगर साइन आ रहा है तो भी हम उसको कुछ लॉस कर सकें और अगर कोसाइन है तो भी हम उसको कुछ लॉस कर सकें। तो उसने क्या किया कि जो जैमिंग कंपोनेंट है उसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, जेके फाइके टी प्लस जेके कैप फाइके के कैप टी। ये क्या है, फाइके फाइके टी इज व्हाट, दीज आर द ऑर्थोनॉर्मल फंक्शंस व्हिच इज यूज्ड एट द बीपीएस के सिग्नल टू जनरेट द मॉड्यूलेटेड सिग्नल, राइट। तो कॉस और साइन, तो आइदर कॉस होगा या साइन होगा अगर हम 90 डिग्री का यूज कर रहे हैं अपना पीएल सीक्वेंस में। तो जैमर की एनर्जी को हम कॉस और साइन में दोनों में इक्वल डिवाइड कर देंगे, जहां पर ये जो जेके है ये उस टाइम पर उसका कितना एम्पलीट्यूड है वो है। जे ऑफ टी इज अ कंटिन्यूअस सिग्नल, इंटरफेरेंस इज कंटिन्यूअस। अब ये ए पाई के टी प्लस ए पाई के कैप टी है, ए कॉस ऑफ 2πfct, ए साइन ऑफ 2πfct है। तो जो ए है इसमें बेसिकली ए दिस जेके दिस विल बी व्हाट, दिस इज 0 to tv, क्योंकि इक्वल एनर्जी हमें प्लेस करनी है 0 to tv बिट ड्यूरेशन के अंदर इंटायर पीएन सीक्वेंस के लिए, jt phi kt कैप dt। इसकी जो एवरेज एनर्जी होगी क्योंकि इसने बराबर किया है, तो इट विल बी 1/tv j² t dt। यू कुड राइट इट एज अ कि हम पावर निकालना चाहते हैं तो सिग्नल के स्क्वायर करके उसको मैंने टाइम पीरियड में एवरेज पावर के लिए 0 to tv इंटीग्रेट करके tv से डिवाइड कर दिया। अब ये जो समेशन ऑफ j² t dt है ये तब है जब हमने जैमिंग सिग्नल को कॉन्टिन्यूस माना। अब जो उसका इफेक्ट आएगा वो मेरी हर चिप पे डिस्क्रीट आएगा, तो इट कुड बी रिटन एज 1/tv समेशन ऑफ jk² प्लस 1/tv समेशन ऑफ jk² कैप। जैमर इन दोनों में इक्वल एनर्जी प्लेस कर रहा है, यानी ये दोनों वैल्यूसेस बराबर होंगी। अब अगर ये दोनों वैल्यूसेस बराबर है तो हम इसको लिख सकते हैं एवरेज जैमिंग सिग्नल विल बी इज इक्वल टू 2/tv समेशन ऑफ jk² समेशन ऑफ jk², क्लियर। सो ये मेरे जैमर की इक्वल एनर्जी जो उसने प्लेस की है उसकी एवरेज वैल्यू है कि कितनी है, क्लियर। कोई डाउट हो तो पहले पूछ लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं, किसी को भी। हेलो, आवाज आ रही है, ऑडिबल है, कनेक्शन तो नहीं चला है? यस मैम, क्लियर है। तो ये मेरा ब्लॉक डायग्राम था, पहले आपने ट्रांसमिटेड सिग्नल XT बताया जो ST × CT है, ST BPSK मॉड्यूलेटेड है, BPSK के मॉड्यूलेटेड सिस्टम मैथमेटिकली रिटर्न एज प्लस माइनस अंडर रूट 2 eV/TV कॉस ऑफ 2πfct, CT इज अ पीएन सीक्वेंस व्हिच इज डिस्क्रीट 7 वैल्यूज क्योंकि पीएन सीक्वेंस की लेंथ 7 है,
So that's why we will written as HT in a discrete format. Then we will describe the channel mathematically in the form of the jammer. It is the best interference. Best interference means ki maximum interference kaise milega. तो वो मैक्सिमम इंटरफेरेंस की स्ट्रेटजी ये थी कि हमको पता हो कि आपका सिग्नल स्पेस क्या है. हमको पता हो सिग्नल स्पेस का मतलब ये है कि आपने कौन से ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन यूज किए हैं वो मुझे पता है, और उन्हीं ऑर्थोनॉर्मल फंक्शंस को हम अपने जैमिंग सिग्नल के साथ में मल्टीप्लाई करके आपके ऊपर इंटरफेरेंस प्रोवाइड करने इंटरफेरेंस देने जा रहे हैं. तो अब दोनों को मालूम है नहीं, इसलिए कॉस और साइन दोनों ऑर्थोनॉर्मल फंक्शंस को लिया. दोनों को ले लेंगे तो ऑब्वियसली हम इंटायर सिग्नल स्पेस को कवर कर पाएंगे. हम जैमर हैं इस समय ये मान के चलिए, और हमारी जो एनर्जी है तो जो भी मेरा एम्पलीट्यूड है उसको अगर हम स्क्वायर कर दें और टाइम पीरियड से डिवाइड कर दें तो हमको एवरेज वैल्यू ऑफ पावर यानी कि एनर्जी की वैल्यू मिल जाएगी. एंड दैट इज इक्वल टू वॉट कि जो साइन और कोसाइन में इक्वल एनर्जी हम अपनी बांट रहे हैं, क्योंकि अगर हमने सारी एनर्जी साइन को दे दी तो कोसाइन वाले को हम इंटरफेयर नहीं कर पाएंगे. अगर सारी कोसाइन को दे दी तो हम साइन वाले को इंटरफेयर नहीं कर पाएंगे. इसलिए उसने बराबर इक्वल एनर्जी डिवाइड की, और इक्वल एनर्जी की वैल्यू को हम जैसे ही पुट करते हैं तो हमें जो एवरेज पावर मिलती है वो 2/TV समेशन ऑफ जेके स्क्वायर मिलेगा, जहां पर जेके मेरा जैमिंग कंपोनेंट है, जहां जेके मेरा जैमिंग सिग्नल का एम्पलीट्यूड है. ठीक है, अब ये जो भी हमारा जे मिला इसको हम यहीं पर रखते हैं. अब आगे चलते हैं कि चैनल के बाद जब हम रिसीवर पर पहुंचे तो उस रिसीवर पे डी स्प्रेडिंग करेंगे और फिर बीपीएसके को डीमॉड्यूलेट करेंगे. डी स्प्रेडिंग करने के बाद जो यू ऑफ टी मिलेगा वो डीमॉड्यूलेटेड है. क्या स्प्रेडिंग जो हमने की थी वो खत्म हो गई, राइट? वो चिप से बिट में कन्वर्ट हो गया. यहाँ पे क्या था, बिट को चिप में कन्वर्ट किया था, फिर डी स्प्रेडिंग की तो चिप को हमने बिट में कन्वर्ट कर दिया. अब ये सिंपली बीपीएसके डीमॉड्यूलेटर है जिसमें आपने इंटीग्रेटर लगा रखा है एज अ लो पास फिल्टर. तो उस बीपीएसके मॉड्यूलेटर को जो इनपुट है वो यू ऑफ टी से नोटेट किया गया है, और जो लोकल कैरियर है वो वही लेंगे जो यहाँ पर था, यानी कॉस 2πfct. ठीक है, अब आगे हम रिसीवर के लिए चलते हैं. रिसीवर के लिए देखते हैं कि जो कोहरेंट डिटेक्टर हम लोगों ने लगाया है, जो इंटीग्रेटर है, इस इंटीग्रेटर को दो इनपुट थे, है ना? एक U of T जो डी स्प्रेड करने के बाद आपको मिला था U of T, राइट? और दूसरा वो ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन जिसको आपने यूज किया था ट्रांसमीटर में, यानी कि √2/TV cos of 2πfct. यही तो ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन हम लोग यूज कर रहे थे एज अ कैरियर. ठीक है, √2EV/TV, और इसको करना क्या है, इंटीग्रेट. तो बेसिकली यहाँ पे दोनों सिग्नल का प्रोडक्ट होता है ना. देखिए कोहेरेंट डिटेक्टर में क्या होता है कि आपको जो सिग्नल यू ऑफ टी मिला, कहाँ गया हमारा, जो यू ऑफ टी मिला और जो लोकल कैरियर है, उन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा और इंटीग्रेट करेंगे. तो वो दोनों को यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया UT और √2/TV cos 2πfct अपने लोकल कैरियर को, अपने ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन को, और उसको हम इंटीग्रेट करेंगे. इंटीग्रेटर की क्या लिमिट रखी जाती है, जो बिट ड्यूरेशन है, क्योंकि वो डी स्प्रेड हो चुका है और अब मेरा जो डेटा का साइज है, जो बिट का साइज है, वो TB है. तो 0 to TB में हम उसको इंटीग्रेट करेंगे. जो यू ऑफ टी हमको मिला है वो क्या था, दैट विल बी S(T)+C(T)J(T), राइट? वॉट इज योर U of T जो यहाँ पे कोहेरेंट डिटेक्टर को मिला था, डायग्राम में देख लीजिए, जो यू ऑफ टी आपको मिला था वो क्या था, Y(T)×C(T), है ना? Y(T)×C(T). तो Y(T)×C(T) यानी कि वापस आप इसकी वैल्यू पुट करें तो S(T)+C(T)×J(T). तो वो वैल्यूज हम यहाँ पे वापस रख देंगे कि U(T) इज बेसिकली S(T)+C(T)×J(T) cos 2πfct(dt) √2/TV. इस पूरे इंटीग्रेशन को देखें तो ये दो इंटीग्रेशन का सम है ना. पहला ये जिसमें ST cos 2πfct(dt) होगा, और दूसरा जिसमें CTJT cos of 2πfct(dt) है. इन दोनों इंटीग्रेशन को हम अलग सॉल्व करेंगे. तो पहला जो इंटीग्रेशन हमारा है, दैट इज √2/TV ST cos of 2πfct(dt), राइट? ये इंटीग्रेशन है, ये √2/TV ST cos of 2πfct(dt). जहां पर ST क्या है, √2EV/TV cos 2πfct±. इस ST की वैल्यू को यहां पुट करेंगे, राइट? ST ये है ना हमारा. इस पहला इंटीग्रेशन क्या है, √2/TV ST
बाहर मल्टीप्लाई में है cos 2 pi of ct dt, राइट. फिर st है क्या, दैट इज bps के मॉड्यूलेटेड सिग्नल, यानी प्लस माइनस 2 अंडर रूट eb / tb cos 2 pi of ct. तो ये वैल्यू यहां पुट करेंगे आप, तो ये प्लस माइनस अंडर रूट 2 eb / tb तो आपका बाहर आ जाएगा, और अंदर होगा cos स्क्वायर 2 pi of ct dt. इंटीग्रेशन में केवल क्या बचेगा, cos स्क्वायर 2 pi of ct dt, एंड द इंटीग्रेशन लिमिट इज फ्रॉम 0 टू tb. तो व्हेन वी सॉल्व दिस इंटीग्रेशन वी विल गेट द वैल्यू ओनली प्लस माइनस अंडर रूट eb, राइट. वी विल गेट द वैल्यू अंडर रूट ऑफ प्लस माइनस 2 eb. इस st की जगह पे ये वैल्यू आप पुट करेंगे, ठीक है, इस st पे ये वैल्यू आप पुट करेंगे, ये cos स्क्वायर बन जाएगा, ये इसके बाहर आ जाएगा, अंडर रूट 2 अंडर रूट 2 हो जाएगा, देन आपका अंडर रूट eb / tb बचेगा. फिर हम उसको इंटीग्रेट करेंगे 1 / 2 1 + cos 2 थीटा के टर्म्स में और लिमिट पुट करेंगे, वी विल गेट ओनली प्लस माइनस अंडर रूट ए बी, राइट. तो दिस विल बी अवर फर्स्ट इंटीग्रेशन आउटपुट. नाउ द सेकेंड वन इज बी सी जे हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि इसमें देखिए जो वी ऑफ एस था उसमें केवल सिग्नल था, जो दूसरा इंटीग्रेशन है उसमें है अंडर रूट 2 / tb इंटीग्रेशन 0 टू tb ct jt cos ऑफ 2 pi fct, राइट. ये वन इसमें प्रोडक्ट है किसका, हमारे पीएन सीक्वेंस का और हमारे जैमिंग सिग्नल का, दैट्स व्हाई इट इज रिटन एज v ऑफ cj. तो दिस इज अवर इंटीग्रेशन और इसको हम लोगों को अब सॉल्व करना है. तो इसमें जो c ऑफ t है, हाउ कैन वी रिप्रेजेंट द वैल्यू ऑफ c ऑफ t इन अ मैथमेटिकल फंक्शन, वी हैव टू टेक इट इनटू द डिस्क्रीट फॉर्म, राइट. इट कुड टेक एनी वैल्यू बिटवीन प्लस 1 और माइनस 1 एंड इट इज टोटली रैंडम इन नेचर कि हम क्या पीएन सीक्वेंस यूज कर रहे हैं, और हर यूजर के लिए वो पीएन सीक्वेंस यूनिक है, राइट. तो एनालिसिस में वी हैव टू टेक इट इनटू द डिस्क्रीट फॉर्मेट. तो इट विल बी अंडर रूट ऑफ 2 / tb और ये jt cos 2 pi f ct dt अलग हो जाएगा, और ct को हम ck की तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, समेशन k इज इक्वल टू 0 टू n माइनस 1. और जो भी जैमर का इफेक्ट होगा वो हर चिप पर अलग अलग तरीके का होगा, तो इसलिए इसको हम जो जैमर का आउटपुट है, जो जैमर का इफेक्ट है, उसमें इंटीग्रेशन की लिमिट पर चिप लेके चलेंगे. और एक चिप को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, के टी सी से के प्लस 1 टी सी के लिए, के टी सी से के प्लस 1 टी सी के लिए, राइट. तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं. और ये जो इंटीग्रेशन है मेरा, ये जेके के बराबर है. कैसे है, फिर से एक बार चलते हैं. यहाँ पे इसको देखते हैं, स्क्रीन विजिबल है, हेलो. ओके, तो ये किस तरीके से हम लोगों ने इसको लिखा है उसको देख लेते हैं, कि जो जेके है, जो जेके हम लोगों ने अभी पीछे देखा था वो किसके बराबर था, जेके इज इक्वल टू जे टी पाई के टी डी टी के तरीके से रिप्रेजेंट किया गया था. एंड पाई के टी कुड बी रिटन एज अंडर रूट 2 / tc cos of 2 pi fct dt, राइट. नाउ दिस अंडर रूट 2 / tc इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, अंदर रहेगा इंटीग्रेशन के 0 टू tb jt cos of 2 pi fct. तो ये जो लिमिट है हमारी यहाँ पर 0 टू tb jt cos 2 pi fct dt, इसको हम और मल्टीप्लाई बाई अंडर रूट 2 / tc, इसे हम एज अ jk वहां पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है. तो जो वी सी जे हमारा बनेगा, दैट विल बी योर अंडर समेशन ऑफ सी के जी के, सी के पहले से था और इसको हम यहाँ पे पुट डाउन करेंगे एज अ जे के, क्योंकि जे के की वैल्यू ये थी, ठीक है. अब इसमें हम अंडर रूट 2 / टी वी था हमारे पास, इसमें अंडर रूट 2 / टी सी का मैंने मल्टीप्लाई किया, अंडर रूट 2 / टी सी का डिवाइड किया, तो जो मल्टीप्लाई किया हुआ अंडर रूट 2 / टी सी था उसकी वजह से हम जे के लिख पाए, और जो डिवाइड वाला अंडर रूट 2 / tc है वो मेरा बाहर रहेगा. क्लियर है, राइट. हमारे पास ये देखिए कि jk की वैल्यू क्या होगी, हम वहां पे jt को jk में लिखना जा रहे हैं. तो jk का ये फॉर्मूला था, ठीक है. अब इसमें पाई के t की वैल्यू मैंने पुट कर दी, तो ये मेरा jk बन गया. अगर ये मुझे कहीं मिल जाए तो हम इसको jk लिख सकते हैं, पर जो मुझे मिल रहा है उसमें ये अंडर रूट 2 / tc टर्म नहीं है. तो अंडर रूट 2 / tc से हम मल्टीप्लाई करेंगे, अंडर रूट 2 / tc से हम डिवाइड करेंगे. जो मल्टीप्लाई फैक्टर किया उसको तो जेके लिखने में चला गया, और जो अंडर रूट 2 / tc बचा था वो डिवाइड में आ गया.
अब इसको आप जब यहाँ पे इस को सॉल्व करेंगे तो ये अंडर रूट टू टी सी बाई टी भी बचेगा, और इसको हम समेशन ऑफ सी के जी के लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं वापस से उसमें अपनी स्ट्रेंथ स्पेक्ट्रम की एनालिसिस में। ये देखिए ये मेरे पास यहाँ पे अंडर रूट, यहाँ पे ये क्या है इंटीग्रेशन में जेटी कॉस टू पाई एफ सी टी है, ठीक है। और जेके क्या था, जेके है जेटी फाई के टी डी टी, फाई के टी क्या है वो ये है अंडर रूट टू बाई टी सी कॉस टू पाई एफ सी टी। तो ये अंडर रूट टू बाई टी सी का टर्म मेरे पास यहाँ पर नहीं है, राइट। तो अंडर रूट टू बाई टी सी से आपने मल्टीप्लाई किया, अंडर रूट टू बाई टी सी से आपने डिवाइड किया, तो जो अंडर रूट टू बाई टी सी मल्टीप्लाई में था उससे तो जेके लिख लिया, और जो अंडर रूट टू बाई टी सी डिवाइड में था उससे जब इसको डिवाइड किया तो वो टी सी बाई टी भी बचेगा, और इसको हम समेशन ऑफ सी के जे के लिख सकते हैं। तो दिस विल बी अवर वैल्यू ऑफ द इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड इंटीग्रेशन वी सी जे है क्या ये। एक्चुअली अगर दोनों इंटीग्रेशन के आउटपुट को हम ध्यान से देखें तो पहला वाला जो आउटपुट है वो कॉन्स्टेंट है, प्लस माइनस अंडर रूट ई बी। ई बी इज द एनर्जी ऑफ द बिट विच इज कॉन्स्टेंट फॉर एनी बिट पैटर्न, जो भी हम लेते हैं प्लस 5 वोल्ट माइनस 5 वोल्ट लेते हैं तो उसके हिसाब से एक एनर्जी कैलकुलेट होगी, और वो एनर्जी कांस्टेंट होगी, वो प्लस होगी अगर लॉजिक 1 है, वो माइनस है अगर लॉजिक 0, बट इट इज अ कांस्टेंट वैल्यू। ओके, देन व्हाट इज वी सी जे, इट इज समथिंग सी के मल्टीप्लाई बाई जे के एंड इन द डिस्क्रीट फॉर्मेट फॉर के इज इक्वल टू 0 टू एन माइनस 1, बिकॉज द इफेक्ट ऑफ इंटरफियरेंस ऑन एवरी चिप विल बी डिफरेंट, दैट्स व्हाई इट इज टेकन इन द एज अ डिस्क्रीट फॉर्मेट। बट इंटरफियरेंस कि क्या वैल्यू होगी, कितना दूसरे यूजर्स का डेटा होगा, या कितना जैमर ने एनर्जी प्लेस की, ये टोटली रैंडम इन नेचर है, वी कैन नॉट प्रिडिक्ट कि ये क्या है। तो वी सी जे इज बेसिकली अ रैंडम वेरिएबल, राइट, विच कैन टेक एनी वैल्यू ड्यूरिंग एनी चिप ऑफ पी एन सिक्वेंस, सो इट इज अ रैंडम थिंग। तो रैंडम वेरिएबल के लिए वी कैन फाइंड आउट इज दैट व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू 1, और वट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू माइनस 1, राइट। वट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू 1, और वट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू माइनस 1। तो इफ इट इज इक्वी प्रोबेबल देन द वैल्यू विल बी 1/2, एज इन द सेम केस, जैसे अगर आप एक उसको सिक्के को उछालते हैं तो हेड और टेल आने की इक्वल प्रोबेबिलिटी होती है, उसी तरीके से यहाँ पर भी हमारा क्या बिट पैटर्न होगा उसका 1 होगा या माइनस 1 होगा, और उन दोनों की जो प्रोबेबिलिटी है दैट विल बी इक्वल। सो प्रोबेबिलिटी दैट अवर सीक्वेंस पी एन सीक्वेंस इज प्लस 1 और माइनस 1 दैट विल बी हाफ, एंड इफ इट इज अ रैंडम वेरिएबल सो वी कैन फाइंड आउट एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल एज वेल एज द वेरियंस ऑफ दिस वेरिएबल। एक्सपेक्टेड वैल्यू इज एवरेज एंड वेरियंस इज योर आरएमएस वैल्यू। सो व्हाट विल बी योर एक्सपेक्टेड वैल्यू, तो कोई भी अगर हमारे पास एक रैंडम वेरिएबल है एफ ऑफ एक्स सपोज, तो उसका जब हम एवरेज निकालते हैं तो दैट इज आइदर इंटीग्रेशन ऑफ एक्स एफ एक्स डी एक्स इफ इट इज अ कंटिन्यूअस फंक्शन, और इट इज द समेशन ऑफ एक्स एफ एक्स इफ इट इज अ डिस्क्रीट फंक्शन, एंड पी एन सिक्वेंस विल बी टेकन एज अ डिस्क्रीट, इट इज अ डिस्क्रीट सिक्वेंस, सो एक्सपेक्टेड वैल्यू विल बी एक्स एफ एक्स, एक्स एफ एक्स, right, where fx is your probability, where fx is what, that is a PDF probability distributed function, and here there are only two possibilities, that either plus 1 or either minus 1, clear, either plus 1 or minus 1. So what will be the expected value, x yani ki jk jisse hum multiply kar rahe hain, yahan mera jo variable energy hai wo kiski wajah se hai, jamming signal ki wajah se ya interference ki wajah se, to x yani jk into पीडीएफ, यानी हमें जो अगर पीडीएफ पता है, फंक्शन पता है तो फंक्शन, और अगर फंक्शन की जरूरत होगी जब कंटिन्यूअस है, और जब डिस्क्रीट है तो एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी की रिक्वायरमेंट होगी। तो फंक्शन मल्टीप्लाई बाई व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू 1 प्लस जे के व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट सी के इज इक्वल टू माइनस 1। बट जब सी के इज इक्वल टू 1 है तो जो जैमिंग सिग्नल का इफेक्ट है उसका ठीक उल्टा इफेक्ट होगा जब मेरा बिट पैटर्न माइनस 1 होगा, राइट, क्योंकि फेज
जैमिंग सिग्नल जानता नहीं है, मैंने जो भी एनर्जी प्लेस की वो प्रोबेबिलिटी दोनों के होने की हाफ थी, और अगर वन है तो वो पॉजिटिव में ऐड होगा इंटरफेरेंस, और अगर माइनस वन है तो वो निगेटिव में ऐड होगा, इसलिए प्लस की जगह माइनस साइन बीच में आया, और दोनों क्योंकि इक्वी प्रोबेबल है तो 1/2 JK माइनस 1/2 JK, इट मीन्स द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ दिस रैंडम वेरिएबल, द एवरेज वैल्यू ऑफ दिस रैंडम प्रोसेस विल बी जीरो, विल बी जीरो. नाउ व्हाट अबाउट वेरिएंस? वेरिएंस इज द सेकेंड सेंट्रल मूवमेंट ऑफ एनी पीडीएफ. सेकेंड सेंट्रल मूवमेंट मीन्स व्हाट? व्हाट x² fx dx इंटीग्रेशन. If it is a continuous, if it is discrete, then summation of jk square. So variance will be summation of jk square. But how many number of discrete digits are there? That is n. The length of PN sequence is capital N. So it will be 1/n summation of jk square. Now jk square. हमने यहाँ पे पीछे एक value निकाली थी, देखिएगा ये. समेशन ऑफ जेके स्क्वायर कैन बी रिटन एज JTB/2. यहां से देख लीजिए, है ना, पेज नंबर 18 पे जो है एवरेज जैमर की जो पावर है दैट इज 2/TB अंडर रूट, सॉरी समेशन ऑफ जेके स्क्वायर. तो समेशन ऑफ जेके स्क्वायर कैन बी रिटन एज JTB/2. JTB/2 वेयर इज दिस दैट, ये JTB/2. तो समेशन ऑफ जेके स्क्वायर को आप लिखेंगे JTB/2, एंड n पहले से डिवाइड में है तो TB/n इज इक्वल टू TC, सो इट विल बी JTC/2. तो बेसिकली जो आउटपुट ऑफ कोहेरेंट डिटेक्टर है इट इज बेसिकली वन कांस्टेंट वैल्यू व्हिच विल बी व्हिच इज द एनर्जी ऑफ द बिट आइदर इन अंडर रूट ऑफ प्लस माइनस अंडर रूट TB, राइट. अगर हम सिग्नल स्पेस में इसको ड्रॉ करें तो प्लस अंडर रूट TB पॉजिटिव एक्स एक्सिस में होगा और माइनस अंडर रूट TB जो है वो निगेटिव एक्स एक्सिस में होगा. तो मेरा सिग्नल स्पेस जो है यहाँ पर वो एक्स एक्सिस है, राइट. एक्स एक्सिस में प्लस अंडर रूट TB ओरिजिन से और इधर माइनस अंडर रूट TB ओरिजिन से, तो ये मेरी कॉन्स्टेंट वैल्यू है. और जो इंटरफेरेंस का इफेक्ट होगा वो रैंडम इन नेचर है और ऐसा होगा कोहेरेंट डिटेक्टर पे कि जो रैंडम प्रोसेस का जो इफेक्ट है वो एवरेज वैल्यू जीरो है और उसका वेरिएंस जो है वो JTC/2 है. एवरेज वैल्यू मींस व्हाट? कि इफ देयर इज अ सिग्नल व्हिच हैव AC एंड DC बोथ द कंपोनेंट्स, देन व्हाट इज द DC कंपोनेंट इन दैट, दैट विल बी कॉल्ड एज द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ दैट वेरिएबल, राइट. सो जैसे हम हाफ वेव या फुल वेव रेक्टिफायर में निकालते थे और उस एवरेज वैल्यू से हमारा सिग्नल किसी इंस्टेंटेनियस टाइम पर कितना ऊपर या कितना नीचे है वो वेरिएंस कहलाता है. तो इस तरीके से ये कोहेरेंट डिटेक्टर का आउटपुट का हो जाता है. तो बेसिकली जो एनालिसिस है यहाँ पर उसने आपका कोहेरेंट डिटेक्टर के आउटपुट को मेजर किया है जैमर सिग्नल की इक्वल एनर्जी साइन और कोसाइन कंपोनेंट्स में प्लेस कर. यहाँ तक क्लियर है या कोई क्वेश्चन है? या एक बार अपने आप से पढ़ के उसके बाद आप मुझसे पूछना चाहेंगे. आवाज आ रही है? मैं कनेक्टेड हूँ. इज देयर एनी क्वेश्चन?